जय श्री कृष्णा। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ बाजरे की रोटी और हरी मिर्च के राजस्थान के टपोरे। तो हरी मिर्ची को मैं कट कर लूँगी और लहसुन को छील लूँगी। ज़्यादा बारीक नहीं कट करना, आपको बड़ी बड़ी साइज़ में ही हरी मिर्च को कट करना है। ये हमारे राजस्थान की देसी मिर्ची होती है, इसके टपोरे बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनते हैं। आप भी घर पे ज़रूर ट्राई करना और ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। मैं इसके अंदर सरसों का तेल ऐड कर दूँगी। और उसके बाद जीरा और लहसुन ऐड कर दूँगी और हरी मिर्च ऐड कर दूँगी और मैं इसको 5 मिनट पका लूँगी ऐसे ही। फिर इसके अंदर सौंफ, साबुत धनिया और कलौंजी और राई, सरसों ये सारे ऐड कर दूँगी। और हरी मिर्च, थोड़ी-सी लाल मिर्च, नमक ये सारे ऐड करके मैं धीमी आंच पे 5 मिनट पका लूँगी। ज़्यादा आपको नहीं पकाना है। और मसाले रेगुलर जो होते हैं उस हिसाब से फिर मैं इसके ऐड कर दूँगी थोड़ा-सा सेंधा नमक या काला नमक, आप जो बोलो, इससे थोड़ा टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो देखो मेरे टपोरे अब बनने वाले ही है और ऊपर से मैं इसके अंदर डाल दूँगी नींबू का रस, इससे थोड़ा टेस्ट बैलेंस हो जाएगा। मैं बोल रही हूँ ना तो भी मेरे मुँह में पानी आ रहा है अभी भी। तो आप ये राजस्थान के टपोरे मेरे कहने से एक बार घर पे ज़रूर बनाइए और इसको बाजरे की रोटी के साथ सर्व करना, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो मैं यहाँ पे बाजरे की रोटी बनाऊँगी। ये मैंने ले लिया है बाजरे का आटा और अब मैंने आटे को पानी डाल के अच्छे से मैंने लोई बना ली और अब मैं हाथों से बनाऊँगी। हमारे राजस्थान में बाजरे की रोटी हमेशा हाथों से ही बनती है। तो आप भी देख सकते हो, मेरे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके आप भी अपने घर पे ऐसे मेरी तरह बाजरे की रोटी बना सकते हो। ये मैंने रोटी अपने नानी माँ से सीखी थी। ज़्यादा मुझे भी अच्छी नहीं आती है बट मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं आपको बताऊँ कि ऐसे बनती है। तो मेरी बाजरे की रोटी मैंने अच्छे से बना ली और मैं धीमी आंच पे इसको सेकूँगी और थोड़ा-सा एक साइड से सिक जाएगा, फिर मैं इसको पलटी मार दूँगी और धीमी आंच पे दूसरी साइड से ही सेक लूँगी। क्योंकि ये गाँव में है ना, लकड़ी के चूल्हे पे बनती है बट यहाँ पे मेरे पास वो चीज़ नहीं है, इसीलिए मैंने धीमी आंच पे तवे के ऊपर ही सेकी और देखो मेरा बाजरे का रोटी एकदम फूला-फूला। और अब मैं ले लूँगी एक थाली, थाली के ऊपर मैं रख दूँगी ये बाजरे की रोटी और उसके ऊपर मैं डालूँगी एकदम देसी घी, जो ख ये डालते ही आप पूछो मत, इसका स्वाद वग़ैरह सब बैलेंस हो जाता है और खाने में इतना मस्त होता है। लेकिन हाँ, घी हमेशा देसी ही यूज़ करना। और उसके ऊपर मैं डालूँगी जो मैंने बनाए टपोरे मिर्ची के। तो आप भी घर पे मेरे कहने से एक बार प्लीज़ ज़रूर ट्राई करना और आपको मेरे टपोरे हरी मिर्च के कैसे लगे तो मुझे ज़रूर बताना और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना, फेसबुक पे फॉलो और